Hey all you awesome bossy people out there, welcome back to my channel. My name is Nirupama and I hope you all are doing great. Today's video is going to be another story time video from my flying days. You guys love watching these videos and I love making it for you all. So here I'm back again with another story time video. So ye katha hai meri flying days ki, main aapko already bata chuki hoon. I was operating, not really sure about the sector. I think I was operating London, Delhi or एम्स्टरडम दिल्ली, दोनों में से एक फ्लाइट थी, नाइट फ्लाइट थी, वाइट बॉडी भी थी, बोइंग 777 वॉज द एयरक्राफ्ट. सो लल पीरियड चल रहा था. लल पीरियड इज बेसिकली वेन यू डोंट हैव एनी ड्यूटीज टू परफॉर्म एज लाइक नो सर्विसेज. सो जब भी आप फ्लाई करते हो, हर फ्लाइट का SOP होता है एज लाइक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर, व्हाट ऑल थिंग्स यू विल डू आफ्टर टेक ऑफ, क्या क्या करना है. सेफ्टी का अलग होता है, फर्स्ट एड का अलग होता है, सर्विस का अलग होता है, एक प्रोसीजर होता है सो दैट एवरीबडी इज ऑन द सेम पेज, एवरीबडी इज डूइंग द सेम थिंग. Right? So when you are not doing anything, like when you're not performing any services, that period is your lull period and during that time aap rest kar sakte ho, matlab baith sakte ho, aram se saans le sakte ho, khana kha sakte ho and you chat with your colleagues. Basically you are also passing time. During that time you can have ad hoc request. Ad hoc request wo hota hai, let's say if a passenger wants to have a cup of tea, coffee, water, newspaper, magazine chahiye, below blanket chahiye, needs your assistance with the entertainment system. So whatever the need is, you will cater to that. Okay, so that is what is ad hoc request. And wo kabhi bhi ho sakta hai. During the service bhi ho sakta hai. And after the service bhi ho sakta hai. During the lull period bhi ho sakta hai. So jabhi bhi, you know, basically you are there for the passengers to make sure they have a comfortable flight. And of course, safety is there. We were just sitting on our jump seats, chatting, hai na? Passing time. Everybody was sleeping. Like I told you, it was a night flight. So everybody's supposed to sleep. But not us, because we are the cabin crew. We are supposed to be awake, alert, monitor the cabin ki sab theek hai, koi problem to nahi hai, koi medical emergency to nahi hai, koi passengers ke beech mein koi problem to nahi ho raha hai, matlab you know, disruptive passenger to nahi hai, all of that. Matlab choti choti cheez ka aapko dhyan rakhna padta hai, aapki responsibility hai. Right? So we were doing that. Now what happened, I was working in the business class. एंड जो हमारा 777 होता था, बोइंग 777, उसमें हमारे तीन कैबिन्स होते थे, तीन क्लासेस होती थी, फर्स्ट क्लास, बिजनेस क्लास एंड इकोनॉमी. राइट? सो आई वॉज वर्किंग इन द बिजनेस क्लास. और बिजनेस क्लास बीच में आता था, मतलब इकोनॉमी और फर्स्ट क्लास के बीच में जो कैबिन होता था, दैट यूज टू बी द बिजनेस क्लास. वी यूज टू कॉल इट प्रीमियर कैबिन. ठीक है? सो बीच में होता था और आगे, सबसे आगे होता था हमारा फर्स्ट क्लास. राइट? नाउ यू नो, इफ यू आर सिटिंग ऑन योर जंप सीट, जो कि आपके फर्स्ट क्लास एंड बिजनेस क्लास के बीच में, सो यू कैन एक्चुअली सी, मतलब यू कैन कीप एन आई फर्स्ट क्लास पे भी और बिजनेस क्लास पे भी. सो वी वर जस्ट सिटिंग एंड नॉर्मली टॉकिंग. सो देयर वाज अ क्रू, शी वाज जस्ट स्टैंडिंग नेक्स्ट टू मी. नाउ देयर इज दिस पैसेंजर, ही स्टूड अप एंड वो फर्स्ट क्लास का पैसेंजर था. सो ही स्टूड अप एंड ही इज लाइक, he did like this. मैं एकदम से, मेरा ध्यान गया बिकॉज मैं इस साइड बैठी थी. आई वॉज फेसिंग द कॉकपिट, नोज ऑफ द एयरक्राफ्ट, द कैबिन, द फर्स्ट क्लास कैबिन. सो आई कुड सी यू. ही स्टूड अप, ही वॉज स्टैंडिंग इन द आइल एंड ही इज लाइक ऐसे करके वो बुला रहा था. एंड ही वॉज कॉलिंग माई क्रू हु वॉज स्टैंडिंग नेक्स्ट टू मी, बिकॉज यू नो आई कॉन्टेक्ट पर चल रहा कहाँ वेरी इज लुकिंग. एंड आई गॉट सो एंग्री. ऑफकोर्स, मतलब वॉट यू एक्सपेक्ट, यू नो ऐसे कौन बुलाता है. It was so disrespectful and I stood up and I was like, yes sir. तो वो एकदम से ना झेप गया, क्योंकि मेरा जो yes sir भी था, it was not like yes sir, it was like yes sir. So वो थोड़ा सा, उसे ऐसा लगा कि अच्छा, मतलब कुछ गड़बड़ कर दी क्या मैंने. So he's like nothing. मैंने कहा no, you did something like this. So you want anything? He didn't know what to say. And I think उसको realization हो गया था कि कुछ तो मैंने गड़बड़ कर दी है. He's like no, I was just calling her. मैंने कहा why are you calling her? What do you want? Tell me. मैंने कहा कोई भी क्रू आके आपको असिस्ट करे, डज नॉट मैटर. आपको क्या क्या प्रॉब्लम है, क्या चाहिए आपको? खाने के लिए कुछ चाहिए? यू वॉन्ट टू ड्रिंक समथिंग? यू वॉन्ट एक्सेप्ट पिलो? क्या चाहिए? ब्लैंकेट क्या चाहिए? व्हाट डू यू वॉन्ट? सो ही वाज लाइक नो नो नथिंग. नो एक्चुअली आई वाज, देन ही वाज लाइक नो एक्चुअली आई वाज दिस. मैंने कहा दिस इज नो वे टू कॉल अ क्रू और टू कॉल एनी वन. ये छिछी करके बुलाना, मतलब इवन अगर आप किसी रेस्टोरेंट में गए हो, वहाँ पे अगर आप किसी वेटर को भी ऐसे छिछी करके बुलाते हो, तो ये बहुत डिसरिस्पेक्टफुल है एंड शोज कि आप कितने बड़े अनपढ़ हो, है ना. तो फ़र्क नहीं पड़ता कि आप किस कैबिन में ट्रैवल कर रहे हो, या कितनी अच्छी अंग्रेज़ी आपको बोलनी आती है, या कितने अच्छे फैमिली से आप बिलोंग करते हो, आपका बैकग्राउंड कितना हाईफाई है, इट डज़ नॉट मैटर. ये तो मतलब एक बेसिक चीज़ होती है कि एक इंसान को दूसरे इंसान को ट्रीट करना आना चाहिए. ये चीज़ कोई सिखाने वाली नहीं होती है. ऑफकोर्स मैंने इतना बड़ा लेक्चर नहीं दिया, बट
मेरा मेरा जो जो रिएक्शन था वो इसीलिए था. दिस गर्ल शी वॉज लाइक शी वॉज जस्ट स्टैंडिंग, शी वॉज जस्ट ब्लैंक वेन ही डिड दैट. शी वॉज न्यू टू फ्लाइंग, शी वॉज वेरी नाइव. सो ऑफकोर्स समटाइम यू डोंट नो वॉट टू से, हाउ टू रिएक्ट. एंड हॉस्पिटैलिटी में स्पेशली ऐसा होता है कि यू नो कस्टमर इज गॉड, पैसेंजर इज गॉड, वॉट एवर ही सेज, वॉट एवर ही डज इज राइट, है ना. दे आर ऑलवेज राइट, एंड स्पेशली इन इंडिया. दैट इज वॉट इज टॉट टू अस, दैट इज वॉट आर कल्चर ऑल्सो. अतिथि देवो भव, जो हमारे मेहमान होते हैं, गेस्ट होते हैं, वो भगवान की तरह होते हैं, उन्हें इसी तरीके से पूजिए. मतलब गेस्ट को भी वैसे ही बिहेव करना चाहिए ना, मतलब. तो एंड एंड देर इज अ लाइन विच नो वन शुड क्रॉस, है ना. सो इट्स फॉर एवरीबडी. तो आई जस्ट गॉट फ्यूरियस. आई जस्ट कुडंट टेक इट, यू नो, इस तरीके से ही वॉज टॉकिंग. एंड ही वॉज एक्चुअली ड्रंक, दैट पैसेंजर, ही वॉज एक्चुअली ड्रंक. सो आई बिलीव, यू नो, आई रियली डोंट नो अबाउट द इंटेंशंस. आई डोंट नो वाई ही डिड दैट, वॉट ही वॉज थिंकिंग, क्या दिमाग में चल रहा था. सी आई डोंट नो, तो मुझे, मैं कुछ कॉमेंट नहीं करना चाहूँगी. एंड ऑफकोर्स ही वॉज ड्रंक, सो एक बेनिफिट ऑफ डाउट शायद हम ये दे सकते हैं. बट स्टिल आई वुड से दैट कि अगर आप, मैं कहती हूँ कि अगर भाई अगर आपसे यू डाइजेस्ट नहीं होती तो मत पियो. ज़रूरी थोड़ी ना है कि फ्री की मिल रही है, फ्री की तो नहीं है, यू हैव पेड फॉर दैट. पर अगर अनलिमिटेड है ड्रिंक्स तो आप पीते जाओगे, पीते जाओगे. एंड इन फर्स्ट क्लास, इन बिजनेस क्लास, देर इज नो लिमिट एज सच. लेकिन इन इकोनॉमी की देर इज दिस रूलिंग दैट यू नो नॉट मोर देन 3 ड्रिंक्स. बट फर्स्ट क्लास, बिजनेस क्लास में ऐसा कुछ है नहीं. तो यू कैन हैव एज मच एज यू वॉन्ट, एंड यू कैन मिक्स द ड्रिंक्स ऑल्सो एंड वट एवर वट एवर. बट देन पीपल हु आर ट्रैवलिंग दैट दे बिहेव देम सेल्व, लाइक दे नो हाउ टू कंट्रोल देम सेल्व. हाउ, कितना पीना है, कैसे पीना है, ऐसे मतलब शराबियों की तरह नहीं कि बस पीते जा रहे हो, यू नो. सो पीपल दे नो हाउ टू बिहेव. तो अगर इफ़ यू आर ट्रैवलिंग एंड इफ यू वॉन्ट अस टू ट्रीट यू इन अ सर्टन वे, यू शुड बेटर बिहेव फर्स्ट. उसके बाद एक्सपेक्ट करो कि सामने वाला आपको उतनी ही इज्जत दे, है ना. सो देन माई आई फी ही केम इन टू द पिक्चर एंड इज लाइक वट हैपन. आई फी इज लाइक द सीनियर मोस्ट, हु वॉज हेडिंग द फ्लाइट, हु वॉज ऑपरेटिंग द फ्लाइट, नॉट इवन आई फी, ही वॉज आई एफ एस इन फ्लाइट सुपरवाइजर. सो ही केम एंड ही आस्क्ड मी वट हैपन, यू नो, सडनली. एंड ये इंसान ना झेप गया था उस टाइम तक, उसको थोड़ा घबरा गया था कि अच्छा मैंने पता नहीं क्या कर दिया करके, ना. ही डिडंट रियलाइज. सो माई आई फी ही केम एंड ही इज लाइक वट हैपन. मैंने कहा दिस इज वॉट ही हैज़ डन, दिस इज हाउ ही कॉलिंग द क्रू. एंड यू नो उससे पहले भी, एंड इट वॉज नॉट जस्ट दिस इंसिडेंट कि मैंने ओवर रिएक्ट कर दिया, उससे पहले भी ही केम अप टू हर एंड ही वॉज लाइक ही वॉज ट्राइंग टू बी ओवर फ्रेंडली विद हर, यू नो. एंड समटाइम लाइक आई टोल्ड यू ना, स्पेशली विद द न्यू क्रू वट हैपन्स ना, यू समटाइम यू कॉन्ट डिफ्रेंशिएट कि सामने वाले के इंटेंशंस क्या है ना. क्योंकि आपको, लाइक आई टोल्ड यू, आपको सिखाया गया ट्रेनिंग में बी पोलाइट टू द पैसेंजर्स, बी नाइस टू द पैसेंजर्स, डोंट बी रूड. तो ये चीज़ आपको सिखाई जाती है. और आपके दिमाग में भी क्या होता है ना कि जो भी पैसेंजर आ रहा है उसको पता है कि उसे कैसे बिहेव करना है, क्या बोलना है, कैसे बात करनी है. तो हमें क्या लगता है ना, जनरली स्टार्टिंग में तो यही लगता है सबको, मुझे लगता है कि यू नो एवरीबडी इज नाइस, दुनिया बहुत अच्छी है. बट ऐसा कुछ नहीं है ना, भिन्न भिन्न प्रकार के लोग होते हैं, भिन्न भिन्न प्रकार के पैसेंजर्स भी होते हैं. तो यू नो शी वॉज लाइक, ही वॉज लाइक, आई थिंक ही वॉज आस्किंग फॉर नंबर, हर नंबर ऑल्सो, यू नो, कि आई एम. और ही वॉज लाइक यू यू टेक माई नंबर, एंड शी वॉज वेरी अनकम्फर्टेबल विद दैट कॉन्वर्सेशन एंड शी डिड नो हाउ टू रिएक्ट. तो दैट टाइम तो आई डिड नॉट ऑफकोर्स इंटरप्ट. मैंने कहा चलो ठीक है, शी विल हैंडल इट. एंड देन लेटर ऑन शी वॉज, वाइल वी वर स्टैंडिंग देयर, लाइक वाइल वी आर टॉकिंग बिफोर दिस गाय रेड, सो शी वॉज टेलिंग अस अबाउट दैट ओनली कि यू नो दिस गाय इज आस्किंग मी फॉर माई नंबर. एंड मुझे थोड़ा अनकम्फर्टेबल लगा, आई डेंट नो वॉट टू से. मैंने इसे अवॉइड तो कर दिया, बट मुझे आई वॉज नॉट वेरी कम्फर्टेबल, यू नो. सो शी टोल्ड अस अबाउट दिस थिंग. तो एक बैक स्टोरी पता थी मुझे, तो ऐसा नहीं कि मैं पागलों की तरह ऐसे बोल रही क्या हुआ सर. आई हैव टोल्ड माई आई एफ एस अबाउट द सेम, दिस इज वॉट हैपन. एंड ही वॉज वेरी अंडरस्टैंडिंग एंड ही वॉज वेरी कॉपरेटिव. ही वेंट अप टू हिम, ही स्पोक टू हिम. एंड ऐसा नहीं कि लड़ने लग गए या उनको पिटाई करी या डांटा वाटा, ऐसा कुछ नहीं किया. बट बड़े ही आराम से उनको समझाया कि सर प्लीज़ आप बैठ जाइए. मतलब जो भी, आई डी डोंट नो वट ही सेड टू हिम, बट देन द वे ही स्पोक टू हिम, ही वॉज फाइन आफ्टर दैट. क्योंकि उसके बाद भी हमारा मतलब 3-4 घंटे बाकी थे लैंड होने के लिए ना. सो ही वॉज देन आफ्टर दैट थ्रू आउट द फ्लाइट ही वॉज फाइन. एंड दिस पर्टिकुलर आई एफ एस इज लाइक ही इज़ वेरी ही मतलब वन ऑफ माई फेवरेट्स. मतलब आई यूज टू लव फ्लाइंग विद हिम, कि बहुत ही काम एंड कंपोज्ड, एक होता है ना सिचुएशन हैंडल करना, एक लीडर की जो क्वालिटी होती है वो सारी इनमें थी. एंड बहुत ही अच्छे मतलब आई एफ एस थे. आई यूज टू लव फ्लाइंग विद हिम, एवरीबडी यूज टू लव फ्लाइंग विद हिम, वेरी नाइस गाय. सो यू नो उन्होंने ऐसा कभी नहीं किया कि यू नो तुम क्यों, तुमने पैसेंजर को ऐसे बोला, ये ऐसे क्यों रिएक्ट किया तुमने, यू नो यू शुडंट हैव डन दैट. ही डिड नॉट से एनीथिंग लाइक दैट टू मी. ही अंडरस्टूड वाई आई रिएक्टेड इन अ सर्टेन वे, बिकॉज
मेरा भी एक रेपो होता है, मैं फ्लाइंग अप करती हूँ तो आपका भी एक रेपो होता है, एक रेपुटेशन होता है. सो ही न्यू एंड उन्होंने पहले भी मुझसे रिसेंट फ्लाई किया हुआ है. सो ही नोज यू नो वॉट काइंड ऑफ पर्सन आई एम एंड आई एम नॉट लाइक यू नो आई विल गो एंड पिकअप फाइट्स विद पीपल. इट वॉज जस्ट दैट सिनेरियो वट सच की यू नो आई रिएक्टेड इन अ सर्टन वे एंड आई फील इट वॉज वैलिड एंड ही ऑल्सो टोल्ड मी दैट इट वॉज वैलिड. बट देन यू नो ही स्पोक टू हिम एंड इट वॉज फाइन आफ्टर दैट. एंड जब डिप्लेनिंग हुई, लाइक आफ्टर लैंडिंग, डिप्लेनिंग के बाद दिस गाय ही डिप्लेन द एयरक्राफ्ट एंड ही वॉज स्टैंडिंग देयर बिकॉज वी आर सपोज टू स्टैंड एट द डोर एंड बिड फेयरवेल टू एवरी पैसेंजर. सो वी वॉर स्टैंडिंग देयर एंड दिस गाय नीचे आंखें झुका के वो आराम से अपने एयरक्राफ्ट से बाहर निकल गए. उन्होंने हमारी तरफ देखा भी नहीं, कुछ बोला भी नहीं, यू नो. एंड लाइक जैसे मेरा माई जॉब इज वॉट वी आर सपोज टू डू. सो मैंने उनको बोला थैंक यू सर, थैंक यू फॉर फ्लाइंग विद अस. मैंने बोला ये चीज़ बिकॉज दिस इज वॉट आई एम सपोज टू डू, राइट. सो आई डिड माई पार्ट एंड ही डिड नॉट से एनी थिंग. चुपचाप से नज़र झुका के एंड वो डिप्लेन हो गए. आई एम श्योर उन्होंने भी रियलाइज़ कर लिया होगा बाय द टाइम 3 घंटे में शायद उतर गई उनकी दारू कि भाई वॉट आई डिड वॉज नॉट राइट, है ना. एंड ये मैं इंसिडेंट क्यों शेयर कर रही हूँ आप लोगों के साथ बिकॉज बहुत लोगों का बहुत मिसकंसेप्शन है अबाउट दिस प्रोफेशन, अबाउट एवरी प्रोफेशन. लाइक इफ यू आर नॉट पार्ट ऑफ इट तो यू अज्यूम अ लॉट ऑफ थिंग्स, राइट. सो सेम गोज फॉर दिस प्रोफेशन एंड अबाउट दिस तो पीपल हैव अ लॉट टू से, राइट. सो यू नो पीपल कॉल अस वेट्रेसेस, हाई क्लास वेट्रेसेस, दिस एंड दैट, ये तो ऐसे करते हैं, वैसे करते हैं, फलाना ठिकाना. जो भी आपका परसेप्शन है, कीप इट टू योर सेल्फ एंड ट्रीट ह्यूमंस लाइक ह्यूमन. यू नो वी ऑल्सो डिजर्व रिस्पेक्ट. जस्ट बिकॉज वी आर बींग नाइस टू यू, हम्बल टू यू, पोलाइट टू यू, डज नॉट गिव यू द राइट टू मिस ट्रीट. एंड मैंने ये बहुत देखा है. मैं ये स्पेशली कोट करना चाहूँगी कि इंडिया में मैंने बहुत देखा है जो हमारे इंडियन पैसेंजर्स होते हैं. आई डोंट लाइक टू डू दिस लाइक इंडिया एंड फॉरेन, ऐसा मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है. आई लव माई कंट्री, आई लव माई इंडिया, आई लव माई कंट्री पीपल. बट देन ये चीज़ प्रॉब्लम है कि यू नो वी आर द बेस्ट होस्ट बट द वर्स्ट गेस्ट. हमें लगता है कि हम एंटाइटल्ड हैं सब चीज़ों के लिए. जब हमें पता चलता है ना कि सामने वाला इस पोजीशन पे है कि वो हमें उल्टा जवाब नहीं देगा तो हमें पता नहीं क्यों वो एक हमें लगता है कि हमारे पास वो एक पावर आ गई है कि अच्छा अब हमें सबसे रूडी होके बात करना है. एंड दैट इज़ नॉट फॉर एवरी वन बट देन मोस्ट ऑफ द पीपल आर लाइक दैट. एंड सबसे ज़्यादा वो लोग होते हैं जो ज़्यादा पढ़े लिखे होते हैं. आई डोंट नो वाई इट इज़ वाई दिस इज़ द केस बट इट इज़ अ फैक्ट. जो सबसे ज़्यादा पढ़ा लिखा होगा वो सबसे ज़्यादा बदतमीज़ होगा, सबसे ज़्यादा रूड होगा, जो कि ज़रूरत नहीं है आपको. ये सब करने की ज़रूरत नहीं है. मुझे लगता है कि आप जितना पोलाइट होगे तो सामने वाला उतना मतलब ना आउट ऑफ द वे जाके आपकी हेल्प करेगा. लाइक आई एम टॉकिंग अबाउट माई सेल्फ लाइक एज ए ह्यूमन बींग. लाइक वेन आई वॉज वर्किंग सो जहाँ मुझे लगता था कि वो ये पैसेंजर तो कितना अच्छा है तो अगर मुझे थोड़ी सी दिक्कत भी हो रही है या आई हैव टू गो आउट ऑफ द वे आई विल डेफिनेटली गो एंड आई विल डेफिनेटली हेल्प द पर्सन बिकॉज द पर्सन इज नाइस टू मी. यू नो सो यू कैन किल विथ काइंडनेस. सो डू दैट, यू नो, जस्ट बी काइंड पीपल, एज सिंपल एज दैट. यू डोंट हैव टू बी रूड, यू डोंट हैव टू बी डिसरिस्पेक्टफुल. यू नो एवरीबडी इज डूइंग देयर जॉब. आप किसी का घर नहीं चला रहे हो. एवरीबडी इज गेटिंग पेड फॉर वॉट दे आर डूइंग एंड यू आर ऑल्सो गेटिंग द फैसिलिटीज. अगर आपको लगता है मैंने टिकट के पैसे दिए हैं और मैंने पूरा एयरक्राफ्ट खरीद लिया है, पूरा एयरलाइन खरीद लिया है, ठीक है, तो प्लीज़ बी रिस्पेक्टफुल. अगेन आई वॉन्ट टू से दिस एंड आई रियली होप कि ये जो मैंने स्टोरी आपके साथ शेयर की है आपने कुछ सीखा हो. एंड इट इज़ नॉट अबाउट कि ओके बी रिस्पेक्टफुल टूवर्ड्स द कैबिन क्रू ओनली. नहीं, हर किसी के साथ जिससे भी आप मिले, चाहे ऑटो वाला हो, चाहे रिक्शा वाला हो, चाहे वेटर हो कोई रेस्टोरेंट में, चाहे आप मॉल जाते हैं वहाँ पे जो वॉशरूम क्लीन करते हैं, कोई भी हो, यू नो दे आर डूइंग देयर जॉब. अगर वो जॉब नहीं करेंगे तो आपकी लाइफ में डिस्कम्फर्ट होगा, ठीक है. सो प्लीज़ बी रिस्पेक्टफुल एंड बी ग्रेटफुल एंड थैंकफुल फॉर दैट. एंड ये जो इंसिडेंट हुआ है ये मतलब मैं मान लो जो मैंने इतने साल फ्लाई किया है उसमें पहली और आखिरी बार हुआ था, है ना. सो दिस थिंग डज नॉट हैपन एवरी डे. ऐसी चीज़ें होती हैं, कोई बात नहीं, डरने की बात नहीं है. इट्स एन अमेजिंग जॉब, यू विल लव इट. एंड बहुत अच्छे पैसेंजर्स भी आते हैं जिनसे आप बहुत देर तक बैठ खड़े होकर गप्पे भी मारते हो, बहुत कुछ सीखने को भी आपको मिलता है. सो वो चीज़ें भी हैं. सो हर, जैसे कहते हैं, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, दो साइड्स होते हैं. सो हर जॉब के भी प्रोज एंड कॉन्स होते हैं, राइट. एंड दैट्स ऑल फॉर दिस वीडियो. आई रियली होप यू हैव लर्न समथिंग फ्रॉम दिस वीडियो. एंड या गाइज, दैट्स ऑल फॉर टुडे. If you like the video, so make sure you like, share and subscribe to my channel. Press the bell icon next to the subscribe button so that you will be notified next time I upload a video. Also, in the comment section below,
Please drop your suggestions, feedback if you have any. How do you find the video? Please let me know in the comment section. I would love to read it. Mujhe bahut motivate bhi karta hai wo. So make sure you do that. And yeah, guys, that's all for today. I shall see you in my next one. Take care.